वेलकम फ्रेंड आज की वीडियो में हम एक 1.5 टन के एसी के सर्विस वाल्व को रिप्लेस करना सीखेंगे। और मैं आपको इस वीडियो में एक ऐसा तरीका सिखाऊंगा जिससे कि सर्विस वाल्व को आप एक दफ़ा रिप्लेस करेंगे तो वो कभी ख़राब नहीं होगा। अमूमन टेक्नीशियन हज़रात सर्विस वाल्व को रिप्लेस तो करते हैं लेकिन वो कुछ टाइम बाद फिर से ख़राब हो जाता है। उसकी क्या वजह है कि वो उसके ख़राब होने की क्या वजह है और हम जिस तरीके से इसको रिप्लेस करेंगे उसके ना ख़राब होने की क्या वजूहत है, तो इस वीडियो में मुकम्मल आपको इस तरीक़ेकार को मैं सिखाने भी वाला हूँ और आपको साथ के साथ बताऊंगा कि किस तरीके से इसको आप रिप्लेस करें। तो सबसे पहले आप इसको पुराने एल की वाल को निकाल के और इसकी जगह न्यू सर्विस वाल को लगाएं, एल की वाल को लगाएं और इसके पाइपों की फ़िटिंग मुकम्मल तौर पर इसकी पाइपों की फ़िटिंग को बिठाएं ताकि दोबारा से जब सोल्डरिंग के बाद वेल्डिंग के बाद अब इस जगह पर आप एल की दोबारा इस बोल्ट को टाइट करोगे तो पाइप पंच ना करने पड़े। तो ये देखें, मैंने कुछ इस तरीके से पहले इसकी फ़िटिंग बनाई थी और इसको अब वेल्डिंग कर दिया। तो फ्रेंड, कौन सा तरीक़ाकार था जो कि मैं आपको बताने वाला था कि ख़राब नहीं सर्विस वाल आपका होगा। तो ये मैं एल की वाल पर वेल्डिंग के दौरान पानी डाल रहा हूँ। ठीक है, पानी क्यों डाल रहा हूँ क्योंकि इसमें एक रबड़ की सील होती है जो कि हम सर्विस वाल को ऑन करते हैं या ऑफ़ करते हैं तो उस एल की वाली जगह से, बोल्ट वाली जगह से गैस को आने नहीं देती। ठीक है, तो अगर इस पे पानी हम नहीं डालेंगे या इसको हम ठंडा नहीं रखेंगे तो वो सील ख़राब हो जाएगी जिससे आपके सर्विस वाल्व दोबारा से गैस लीक